कमीनी कहीं की, तेरे से एक काम भी ठीक से नहीं होता। कैसा आम उगाया है जो एक भी आम नहीं बिक रहा। मैंने तो पूरी मेहनत से आम उगाई है, अब नहीं बिक रहा तो इसमें मेरी क्या गलती। दोस्तों आप लोग ही देखो आम में क्या कमी है। इतना मीठा और इतना रसीला आम। रुक जाओ मैं काट कर दिखाती हूँ। आप लोग मेरी मदद करो वरना मेरा पति मुझे मार डालेगा। दरअसल इस सीजन में सभी के आम अच्छे हुए हैं, इसलिए मेरा आम कोई नहीं ले रहा। प्लीज आप लोग मेरी मदद करो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि मेरा घर चल सके। प्लीज कर दो।